आप देख रहे लोक पुकार न्यूज़। लोक पुकार न्यूज़ चैनल में आप सभी का स्वागत है। चलते हैं खबरों की ओर। परभनी शहर का जानवरों का गुरुवार बाजार चालू किया जाए, ऐसा निवेदन संभाजी ब्रिगेड की ओर से परभनी के जिलाधिकारी आंचल गोयल मैडम इन्हें दिया गया। और निवेदन में कहा गया कि जानवरों में लंपी स्किन बीमारी के चलते जिलाधिकारी मैडम इन्होंने आदेश निकालकर गुरुवार बाजार बंद रखने को कहा। ऐसा निवेदन में कहा गया और कहा कि उस दिन से आज तक जानवरों का बाजार बंद है। बाजार बंद होने से किसानों को और व्यापारियों को काफी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। जैसे किसानों को पेरनी करने के लिए बैलों की जोड़ी की जरूरत होती है, किसानों को जानवर टाइम पर नहीं मिल रहे और जो कड़बा है वो भी कोई दिक्कत नहीं ले रहा है। गुरुवार बाजार में महानगर पालिका के कर्मचारी किसानों के और व्यापारियों के जानवर बाजार में आने नहीं दे रहे हैं। चौकसी करे और किसानों को और व्यापारियों को सुविधा जल्द से जल्द उपलब्ध कराई जाए। जानवरों का बाजार जल्द शुरू किया जाए। किस तरह की प्रतिक्रिया दी है, आइए जानते हैं इस वक्त। वहां पर संभाजी ब्रिगेड के विभागीय कार्याध्यक्ष नितिन देशमुख, संभाजी ब्रिगेड के जिला प्रमुख बालाजी मोहिते पाटिल, महानगर अध्यक्ष गजानन जोगदंड, मराठा सेवा मंडल के जिलाध्यक्ष गोविंद इक्कर, अनिता बाई सरोदे, जयश्री ताई पुणगे, उदय सिंह ठाकुर, प्रहलाद राव करड़, उस्मान खुरेशी, शेख नसीर, शेख अलीम, गोविंद गिरी, शेख सलीम, हुसैन बाबा, रामकिशन वैद, प्रमोद कुटे, भारी संख्या में व्यापारी, किसान और कार्यकर्ते मौजूद थे। संभाजी ब्रिगेडच्या वतीनं सर्व व्यापारी व शेतकऱ्यांच्या वतीनं जिल्हाधिकारी मॅडम यांना गुरुवार बाजार हा चालू करण्यासाठी आज आम्ही सर्वांनी निवेदन दिलेलं आहे आणि लवकरात लवकर गुरुवार बाजार हा गुरांसाठी मोकळा करण्यात यावा। तेथील शेतकऱ्यांना, व्यापाऱ्यांना गुरुवार बाजारामध्ये विशिष्ट आणि वेगवेगळ्या सुविधा पूर्णपणे देण्यात याव्यात या मागणीसाठी आज सर्वजणांनी आम्ही मिळून कलेक्टर मॅडम यांना निवेदन दिलेलं सादर केलेलं आहे। लवकरात लवकर जर हा गुरुवार बाजार चालू झाला नाही पुढच्या गुरुवारपर्यंत तर संपूर्ण शेतकरी, व्यापारी वर्ग आणि संभाजी ब्रिगेडचे सर्व कार्यकर्ते, महिला आम्ही सर्वजण मिळून या जिल्हाधिकारी कार्यालयामध्ये सर्व गुरांना घेऊन इथे येणार आहोत। याची दक्षता इथलच्या मॅडमने घेण्यात यावी आणि लवकरात लवकर गुरुवार बाजार चालू करावा असं मी या ठिकाणी आवाहन करतो। चलते हैं अगली खबर की तरफ। शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली सामाजिक अभियान प्रतिष्ठान के माध्यम से धम्म चक्र परिवर्तन दिन और विजयादशमी निमित्त जरूरतमंद महिलाओं को साड़ियां वाटप किए। 5 अक्टूबर 2022 को समाज हित सामाजिक कार्य करने वाली सामाजिक संस्था समाज हित अभियान प्रतिष्ठान संचालित भिक्षा मुक्त अभियान परभनी के अंतर्गत 66वें धम्मचक्र परिवर्तन दिन की अशोक विजयादशमी दशहरा के मौके पर परभनी शहर के रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड, धार्मिक स्थल और इतर जगह पर गौर गरीब, गरजमंद, भीख मांगने वाले, निराधार, अपंग, फिरकर भीख मांगने वाले महिलाओं को साड़ियां वाटप किए गए। इस कार्यक्रम को कामयाब बनाने के लिए सामाजिक अभियान प्रतिष्ठान के संस्थापक अध्यक्ष प्रमोद अंभोरे, राज्य प्रसिद्धि प्रमुख शेख अजहर, महिला अध्यक्षा रमाताई घोंगड़े, सदस्या सरिताताई अंभोरे, रेखाताई कामड़े, जयश्री निकाड़जे, सविताताई घोंगरे, राहुल घोंगड़े, प्रेम तुप समुद्रे, अब्दुल रहमान खान, संदीप वायवड़, राहुल धबाले, बाड़ू भाऊ धिक्के, राजू कर्डिले, बालाजी कामड़े, सैयद जमील, रियाज कुरैशी, अजय शिराड़े, आकाश साखरे, आकाश राक्षे, गोविंद गिरी, दीपक बनसोड़े, शंकर बनसोड़े, खिजर भाई, विकास नवगिरे, अमर कोणगिरे, अजय नंद पटेल, विकास जमदाड़े, इन सभी मिलकर मेहनत की। चलते हैं अगली खबर की तरफ। एक कप सिरप भारत के हरियाणा की एक कंपनी में बने 4 कप सिरप पीने से हुई गर्मियों में 66 बच्चों की मौत। डब्ल्यूएचओ की चेतावनी के बाद जांच में जुटी सरकार। डब्ल्यूएचओ के अलर्ट के अनुसार 4 कप सिरप में प्रोमेथाजीन ओरल सॉल्यूशन, कोफेक्समिन बेबी कफ सिरप, मेकॉफ बेबी कफ सिरप और मैग्रीम एंड गोल्ड सिरप शामिल है।
विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि WHO ने एक चेतावनी जारी करते हुए कहा कि इस बात की संभावना अधिक है कि गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत भारत में बने सर्दी खांसी के 4 कप सिरप पीने के कारण हुई है। इस चेतावनी के बाद केंद्र सरकार ने हरियाणा स्थित फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा निर्मित 4 कप सिरप की जांच शुरू कर दी है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के शीर्ष सूत्रों ने कहा कि WHO ने भारत की औषधि महानियंत्रक DCGI को कफ सिरप के बारे में सतर्क किया है। सूत्रों ने कहा कि केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन ने तुरंत मामले को हरियाणा नियामक प्राधिकरण के समक्ष उठाया और इसकी विस्तृत जांच शुरू कर दी। सूत्रों ने कहा कि कफ सिरप का निर्माण हरियाणा के सोनीपत में मेसर्स मेडन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड द्वारा किया गया है। उन्होंने कहा कि उपरोक्त जानकारी के अनुसार ऐसा लगता है कि फर्म ने इन दवाओं को केवल गाम्बिया को ही निर्यात किया था। कंपनी ने अभी तक इन आरोपों का जवाब नहीं दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक दवा के जहरीले प्रभाव की वजह से पेट में दर्द, उल्टी आना, डायरिया, मूत्र में रुकावट, सिर दर्द, दिमाग पर प्रभाव और किडनी पर असर होने लगता है। WHO का कहना है कि जब तक संबंधित देश की अथॉरिटी पूरी तरह से जांच न कर ले, इन दवाओं का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इससे दूसरी जानलेवा बीमारियां हो सकती है। WHO के अलर्ट के अनुसार 4 कप सिरप में प्रोमोथीन ओरल सॉल्यूशन, कॉफिक्सिम बेबी कप सिरप, मेकॉफ बेबी कप सिरप, मेग्रिप एंड कोल्ड सिरप शामिल है। चेतावनी में कहा गया है, इसे तैयार करने वाली कंपनी ने इन दवाओं की सुरक्षा और गुणवत्ता पर WHO को कोई गारंटी नहीं दी है। मंत्रालय के सूत्रों ने कहा कि मृत्यु का सटीक कारण अभी तक WHO द्वारा प्रदान नहीं किया गया है। उन्होंने कहा कि WHO ने अभी तक दवाओं की निर्माता की पुष्टि करने वाले लेबल के विवरण और तस्वीरें साझा नहीं की है। यह मौतें कब हुई, इस बारे में WHO ने अभी तक कोई जानकारी नहीं दी है। हमने ये न्यूज़ हिंदुस्तान ई पेपर ई वेबसाइट से ली है। हम हमारे लोक पुकार न्यूज़ के माध्यम से आप लोगों को अपील करते हैं, डॉक्टर के बिना सलाह की गोली, टैबलेट या दवाई सिरप ना ले। ध्यान रखें आपका और आपके पूरे परिवार का। मुझे दीजिए इजाज़त। मैं आपका दोस्त शेख इकराम।